ये है दुनिया की सबसे खतरनाक बंजी जंपिंग, जो कि चिली में मौजूद विलारिका वोल्केनो के ऊपर की जाती है। जो शख्स यहाँ पर बंजी जंपिंग करना चाहता है उसे हेलीकॉप्टर में बिठाकर इस वोल्केनो के ऊपर लाया जाता है और फिर उसे एक्टिव वोल्केनो में इतनी ऊंचाई से फेंका जाता है कि वो वोल्केनो में दहकता हुआ लावा देख सके। साल 2015 में चाइना एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी पुलिस ने मेटल डिटेक्टर की हेल्प से इस बंदे के पास से 94 आईफोन्स को पकड़ा। दरअसल ये बंदा आईफोन्स की बिंदास तस्करी करके दूसरे शहर में ऊंचे दाम पर बेचने जा रहा था। पकड़े जाने पर इसको 5 साल की सजा